सबसे पहले हम लैपटॉप को स्विच ऑफ करेंगे। अभी 10 बेस के स्क्रू प्लस 2 रैम के कवर के स्क्रूज को खोलेंगे। रैम के कवर के स्क्रूज की साइज़ अलग अलग है। अभी हम ट्वीज़र को अंदर डालेंगे और रैम के कवर को बाहर निकालेंगे। आप देख सकते हैं इसमें 2 स्लॉट्स बनी हुई है, एक में रैम लगी हुई है और एक एमडी। ये 4 स्क्रूज़ की साइज़ छोटी है बाकी स्क्रूओं से। इन 2 स्क्रूओं की साइज़ पतली और लंबी है। दोनों हिंज के स्क्रूज़ की साइज़ थोड़ी मोटी है। ट्वीज़र को अपर के लॉक्स को अनलॉक करेंगे। आपको प्लास्टिक के लॉक्स के खुलने की आवाज़ सुनाई देगी। धीरे से अपर केस को ऊपर उठाएंगे क्योंकि इसमें कीबोर्ड, टच पैड और फिंगरप्रिंट सेंसर की केबल लगी होती है मदरबोर्ड के साथ। अभी हम केबल्स को अनलॉक करके निकालेंगे। आप ट्वीज़र की मदद भी ले सकते हैं, नहीं तो फिंगर टिप्स से भी कर सकते हो। ये आप देख सकते हैं सभी पार्ट्स मार्क किए हुए हैं। इसमें बैटरी नहीं निकलेगी तो कृपया ध्यान रखिए। मदरबोर्ड में 9 स्क्रू लगे हुए हैं। वाईफाई कार्ड में 1 स्क्रू लगा हुआ है और हार्ड डिस्क की केसिंग में 1 स्क्रू लगा हुआ है। अनलॉक करेंगे यूएसबी कार्ड की केबल को और रिमूव करेंगे। प्लास्टिक के कवर को ऊपर उठाएंगे। स्पीकर की केबल को बाहर खींचेंगे। सीपीयू फैन की केबल को बाहर खींचेंगे। वाईफाई कार्ड के स्क्रू को निकालेंगे और धीरे से इसे बाहर की तरफ खींच लेंगे। हार्ड डिस्क की केसिंग के एक स्क्रू को खोलेंगे।
धीरे से हार्ड डिस्क को बाहर की तरफ निकाल लेंगे। प्लास्टिक के कवर को उतारेंगे स्पीकर के ऊपर से, फिर धीरे से मदरबोर्ड को ऊपर की तरफ उठा लेंगे। बैटरी नहीं निकलेगी बाहर को क्योंकि वो ग्लू से स्टिक की होती है। डिस्प्ले केबल निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम किंगस्टन 120 GB M.2 SSD डालेंगे। आप देख सकते हैं बाकी के सभी पार्ट्स पे मार्क किया हुआ है। एक स्क्रू खोलेंगे मदरबोर्ड से जो M.2 के लिए दिया हुआ है। अभी हम M.2 डालेंगे और स्क्रू टाइट कर देंगे। अभी हम मदरबोर्ड को फिक्स करेंगे। केबल्स का ध्यान रखना है, कोई भी केबल मदरबोर्ड के नीचे ना आ जाए। अभी हम हार्ड ड्राइव को स्लाइड करेंगे मदरबोर्ड की तरफ। ध्यान रखना है कि जो हार्ड डिस्क केसिंग है उसके नीचे आएगी मदरबोर्ड के। अभी सभी तरफ से प्रेस करके चेक कर लेंगे। स्पीकर की केबल को डालेंगे। CPU फैन की केबल को डालेंगे। वाईफाई कार्ड को डालेंगे और एक स्क्रू टाइट करेंगे। हमने इसमें एंटीने की केबल्स नहीं निकाली। USB कार्ड की केबल को डालेंगे और लॉक करेंगे। मदरबोर्ड के सभी 9 स्क्रूज को टाइट करेंगे। हार्ड डिस्क की केसिंग के स्क्रू को टाइट करेंगे। अभी हम अपर केस को फिक्स करेंगे। ध्यान से कीबोर्ड की केबल को डालेंगे और लॉक करेंगे। ध्यान टच पैड की केबल और फिंगरप्रिंट सेंसर की केबल को डालेंगे और लॉक करेंगे। आप अपना समय ले सकते हैं। याद रखना कि एक पिन भी केबल की डैमेज ना हो, नहीं तो ये प्रॉपर्ली नहीं चलेगा।
सभी साइड से प्रेस कर लेंगे ताकि प्लास्टिक के लॉक एक दूसरे के साथ अटैच हो जाएं। आपको उनकी आवाज़ भी सुनाई देगी जब वो लॉक अटैच होंगे। अभी हम रैम के कवर को लगाएंगे और 2 स्क्रूज टाइट करेंगे जैसे है। बॉटम बेस के सभी 10 स्क्रूज को टाइट कर लेंगे जैसे वो लगे थे। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और वीडियोस के लिए। बेल आइकन को प्रेस कीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको इससे कोई मदद मिली हो। लैपटॉप को ऑन करके चेक कर लेंगे बायोस में दोनों हार्ड डिस्क डिटेक्ट हो रही है M.2 प्लस HDD। बायोस में जाने के लिए F2 प्रेस करेंगे।